Hello guys and welcome back to another video from Vipin Sharma Biology Tutorials. In this video we are going to talk about dinoflagellates. In last video we have talked about chrysophytes and in upcoming videos we are going to talk about rest of the members of kingdom Protista. Right? So what are dinoflagellates? As the name indicates, di means two. I am telling you this thing because it will help us to memorize a single character of dinoflagellates itself. Dinoflagellates के नाम में ही उसका एक character छिपा हुआ है, जो कि उसका सबसे important character है. और वहीं से question उठने के सबसे ज़्यादा chances होते हैं. So that question, that particular point or character can be easily memorized by the name itself. So firstly, let's talk about other things. Okay? So dinoflagellates are mostly marine, okay, and photosynthetic. It means that most of the dinoflagellates are marine. It means that very few of them are freshwater. एक statement जो दी गई है उसको दो तरीके से समझना चाहिए. The first one is the optimistic, that what is actually given, and the second one that you have to make. Okay, you have to take out or draw out some conclusion from a single statement. Most of the dinoflagellates are marine and photosynthetic. It means that only a few are freshwater and non-photosynthetic. Okay? अगर question आता है कि dinoflagellates का nature कैसा है और आपको marine दिया है उसमें और fresh भी दिया है, तो आपको most वाले के साथ जाना है. Right? The same question I have seen in case of bacteria, that whether they are autotrophic or heterotrophic. So वहां पर NCERT में most करके एक sentence लिखा हुआ है, आपको उस हिसाब से answer करना है. So that is just to check whether you have completed or read the NCERT in a very great way or not. Okay, so you have to go step by step in a very serious way. So यहाँ पर marine है, photosynthetic है, that is quite easy. And photosynthetic, क्योंकि हमने बात की थी, boundaries of this kingdom are not well defined. According to some scientists, it can be what? Photosynthetic plants, and according to some scientists, it can be photosynthetic protist. So boundaries well defined नहीं थी, so वहाँ से हमें ये points भी याद हो जाएं. After that, they can possess different kind of colors. The dinoflagellates can be yellow, they can be green, they can be brown, or they can be red, or they can be blue. Different kind of colors on basis of what? On the basis of pigment. Okay? Or we can say that on the basis of concentration of main pigment present in case of dinoflagellate, ye alag alag color ke ho sakte hain. As the concentration and the character of pigment vary, the color will also get changed. Okay. After that, the cell wall of dinoflagellates is having stiff cellulosic plate. Cellulose, aap jante hain, it is a kind of complex polysaccharide which is present on the cell wall. Okay. Cell wall jo hoti hai, uspe ek stiff cellulosic plate bhi present hoti hai on the outer surface that gives it the strength. Okay. Usko kafi tough banati hai. That's why this word is used. Stiff means tough. It has strengthen the outer surface, right? एक शील्ड जैसा बना देती है, जैसे कि एक वॉरियर चलता है तो वो एक हाथ में तलवार रखता है, दूसरे में ढाल रखता है, क्योंकि सिर्फ मारना जरूरी नहीं है, बचना भी जरूरी है, right? So there are some sort of things which gives it protection, make it a little bit more stiffer. और वो चीज क्या है? Cellulosic plate which is present on the outer surface of cell wall of dinoflagellate, right? After that, एज द नेम इंडिकेट्स, मैंने एक बात कही थी स्टार्टिंग में ही कि एक कैरेक्टर हम लोग याद करेंगे, dinoflagellate. Di simply means two and flagellate simply means flagella, right? So there are two number of flagella present in dinoflagellate. This is the most important character of them. The one flagella is going to be longitudinal, okay? Longitudinal, long axis pe. The second one is going to be transverse, okay? So this is transverse one, this is the longitudinal one. दो तरीके के हमारे पास फ्लैजेला होंगे एंड दे आर प्रेजेंट इन द रिजेस और ग्रूव्स इन दैट सेल वॉल. इस सेल वॉल के बीच में कुछ रिजेस और कुछ ग्रूव्स लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होंगे, इस तरीके के हमारे पास एक ग्रूव्स प्रेजेंट है. इन दोज ग्रूव्स देयर इज फ्लैजेला लाइक स्ट्रक्चर. फॉर एग्जांपल, इफ द टू हैंड्स आर अ ग्रूव, ओके, दीज आर मेकिंग वेज एंड दिस चॉक इज अ फ्लैजेला, इट विल पास थ्रू दैट ग्रूव, राइट? आपको यहां पर दिख ही रहा होगा साफ साफ सा, ये थोड़ा मैंने बनाया है यहां पर, दिस इज अ डायनोफ्लेजलेट. एक सिंपल सा एग्जांपल लिया है जिससे आपको
स्टिफ सेलुलोजिक वॉल का भी पता लगेगा। यहां पर आपको दिख रहा होगा कुछ स्टिफ सा है, आउटर कवरिंग है यहां पर, उसके बीच में देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ ग्रूव्स एंड इन दैट ग्रूव देयर इज फ्लैजेला। ओके, टू नंबर ऑफ फ्लैजेला, वन इज लॉन्गिट्यूडनल, द नेक्स्ट वन इज ट्रांसवर्स, एंड ड्यू टू दीज टू फ्लैजेला द ऑर्गेनिजम्स आर टर्म्ड एज डायनोफ्लैजेलेट्स, क्योंकि डाय मीन्स टू एंड फ्लैजेलेट्स सिंपली मीन्स फ्लैजेला, राइट। एंड इन मोस्ट ऑफ द केसेस दे यूज टू मल्टीप्लाई देमसेल्फ इन अ वेरी ग्रेट वे, दे यूज टू मल्टीप्लाई देमसेल्फ इन अ वेरी ह्यूज नंबर, इतना जल्दी जल्दी मल्टीप्लाई करते हैं, इतनी स्पीड से मल्टीप्लाई करते हैं कि इनका नंबर बहुत जल्दी इंक्रीज हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल गोनियोलेक्स, गोनियोलेक्स इज अ डायनोफ्लैजेलेट विच यूज टू मल्टीप्लाई इट सेल्फ एट अ वेरी ग्रेट रेट। ओके, बहुत ज्यादा रेट से मल्टीप्लाई करता है, बहुत ही ज्यादा स्पीड से, इट यूज टू इंक्रीज इज नंबर, अपना नंबर ये बहुत ज्यादा बढ़ा लेता है, जिस वजह से जो कलर होता है वो हमें रेड दिखाई देता है एक वाटर बॉडी का, दैट इज नोन एज रेड टाइड। सो रेड टाइड इज कॉज्ड बाय गोनियोलेक्स, अगर गोनियोलेक्स नहीं दिया एग्जाम्पल में तो डायनोफ्लैजेलेट करना आपको, स्पेसिफिकली पूछा जाए तो गोनियोलेक्स। ओके, एंड दैट रेड टाइड यूज टू किल डिफरेंट काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स, व्हाई, बिकॉज द रेड टाइड इज व्हाट, नथिंग बट गोनियोलेक्स इटसेल्फ, इट इज रेड इन कलर, सो इट यूज टू मल्टीप्लाई इन अ वेरी ग्रेट वे, बहुत ज्यादा नंबर हो जाता है इनका, उस बहुत ज्यादा नंबर की वजह से बहुत बड़ा इलाका रेड दिखने लग जाता है। एंड दे यूज टू सिक्रीट डिफरेंट काइंड ऑफ केमिकल सब्सटेंसेस विच आर हार्मफुल फॉर अदर ऑर्गेनिजम्स नोन एज टॉक्सिन्स। ओके, कुछ ऐसे केमिकल्स जो कि सामने वाले के लिए घातक साबित हो उन्हें हम टॉक्सिन्स बोलते हैं। वो टॉक्सिन्स जब सामने वाला अपनी बॉडी के आसपास देखेगा तो वो उसे हार्म पहुंचाने की कोशिश करेंगे, एंड मैनी ऑफ द फिशेज एंड मराइन ऑर्गेनिजम्स यूज टू डाई बिकॉज ऑफ दीज टॉक्सिन्स, सो रेड टाइड इज क्वाइट डेंजर। ओके, एंड वट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द रेड टाइड, गोनियोलेक्स विच इज अ काइंड ऑफ डायनोफ्लैजेलेट, इट यूज टू मल्टीप्लाई एंड इट यूज टू इंक्रीज इट्स नंबर, दैट्स वाई द वॉटर बॉडी बिकम्स अ लिटिल बिट रेड, एंड दे यूज टू सिक्रीट टॉक्सिन्स, दोज टॉक्सिन्स आर हार्मफुल फॉर रेस्ट ऑफ द ऑर्गेनिजम्स लिविंग इन दैट वॉटर बॉडी। ओके, आई होप यू गॉट द लेक्चर वेरी वेल, देर आर सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट, द स्टिफ सेल्युलोजिक सेल वॉल, द टू नंबर ऑफ फ्लैजेला विच इज लॉन्गिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स, ओके, एंड दिस टॉक्सिन और वी कैन से द रेड टाइड, गोनियोलेक्स, दीज थ्री पॉइंट्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। क्वेश्चन यहां से पहले भी पूछा जा चुका है और अब भी पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेस है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी देन डू हिट लाइक बटन, शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स, सब्सक्राइब टू माय चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। थैंक यू।